ਦੇਖ ਲਓ ਜੀ, ਇਹ ਵੀ ਲੜਦੇ ਪੰਛੀ ਵੀ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਹੈ ਦਾਣੇ ਤੋਂ ਦੇਖ ਟਿਕਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ। If you want to hear this melodious voice, don't kiss them. Just spread grains somewhere, anywhere, and let them come. They will find and they will come definitely. See, all the parrots. Grains मैं ना वास्ते कबूतरों वास्ते इधर छत पे पानी है ना वास्ते सामने दीवार पे कौवे भी आएंगे, चिड़ियाँ भी आंदियाँ ने, काफ़ी सारे पंछी आते हैं सारा दिन। इन्होंने हुण आते रहना किसी न किसी ने। शिप्स भी आते हैं हुण इन्हां दी टर्न शायद पैरट्स की, उसके बाद फिर स्पैरोज आंदियाँ ने, फिर क्रोज भी आते हैं, फिर डिफरेंट कलर के भी आते हैं काफ़ी सारे। जो आप बिजी होइए इत्थे होइए सामने होइए फिर नहीं आते।